नमस्कार। मैं आपका अपना डॉक्टर अंकुर शर्मा और आज का जो मेरा टॉपिक है वीडियो का वो खांसी पर है। खांसी प्राय जनरली काफ़ी होती है और ज़्यादातर पेशेंट्स खांसी को लेकर आते हैं डॉक्टर्स की क्लिनिक पर। तो खांसी में किन चीज़ों का परहेज़ करना चाहिए ये पता होना चाहिए। जनरली मोटा मोटा अगर आप देखा जाए तो सबसे पहले आती है चीज़ कि ठंडे वातावरण से बचना है। ठंडा खाना, ठंडा पानी, ठंडे पेय पदार्थ, इनसे बचना चाहिए। ये नहीं लेना चाहिए। अगर आप इनका सेवन करते हैं तो खांसी आपकी बढ़ेगी। कोल्ड ड्रिंक हो गई, आइसक्रीम्स हो गई, इन सबको आप अवॉइड करें। दूसरी चीज आती है कि और क्या ऐसे फैक्टर्स हो सकते हैं जिसकी वजह से खांसी बढ़ती है। आजकल प्रदूषण बहुत ज्यादा है। पॉल्यूशन पॉल्यूशन में भी कई सारे फैक्टर होते हैं। पॉल्यूशन में अगर देखा जाए तो आजकल धूल मिट्टी की वजह से धुआं हो गया, एस्बेस्टस हो गया, कोयले की धूम हो गई, या फिर बालू हो गया, माइका हो गया। कुछ लोग काम करते हैं जैसे एल्यूमिनियम का काम करते हैं, एल्यूमिनियम कटिंग का हो गया, या सॉल्ट से रिलेटेड होता है, निकल की पॉलिशिंग हो गई, प्लेटिनियम हो गया। कुछ लोग बेल्डिंग का काम करते हैं, कुछ टेलर का काम करते हैं, तो जो कॉटन की कतरन होती है उससे लोगों को एलर्जी होती है लंग्स के अंदर। कुछ तेजाब और बैटरी का काम करते हैं, जो बैटरी में काम करते हैं तेजाब वगैरह से रिलेटेड, उन लोगों को तेजाब के धुएं से लंग्स को नुकसान पहुंचता है, उससे खांसी होती है। तो धूल, धुआं, परागकण हो गया, परफ्यूम हो गया, डिओड्रेंट हो गया, कुछ इरिटेटिंग गैसेस होती हैं जो एटमॉस्फेयर में निकलती हैं फैक्ट्रियों से, जैसे अमोनिया हो गया, फॉर्मेलिन हो गई, सल्फर डाइऑक्साइड हो गई, वातावरण में प्रदूषण की वजह से होती है। सिगरेट, बीड़ी, हुक्का, कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग टायर वगैरह भी जलाते हैं, कूड़े जलाते हैं, उसकी वजह से भी धुआं होता है। तो इन सब से बचना चाहिए। अब इसके अलावा कुछ ऐसे फैक्टर भी हैं जो मकान से रिलेटेड होते हैं। मकान में वेंटिलेशन की कमी होने की वजह से भी खांसी की प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि वेंटिलेशन नहीं हो या सनलाइट ना आए तो घर के अंदर सीलन होने से फफूंदी लगने के चांस होते हैं। और बैक्टीरिया, ज्यादातर ट्यूबरकुलोसिस के बैक्टीरिया ऐसे ही घरों में पनपते हैं जहां पर अंधेरा रहता है और बड़े ही वेंटिलेशन की प्रॉब्लम रहती है और बहुत सारे लोग एक साथ रहते हैं। तो इन चीजों का ध्यान रखना चाहिए। और जितना हो सके कॉकरोच हो गए, बग्स हो गए, इनका भी ध्यान रखें कि वो ना हो। उनसे एलर्जी की वजह से भी खांसी होती है। कबूतर और पशु पक्षी के मल मूत्र भी काफी हद तक इसके लिए जिम्मेदार होते हैं। और बर्ड फ्लू हो गया, वो सब इसी वजह से होता है। खाद होती है, खाद में लगी हुई फफूंदी हो गया, मशरूम हो गया, कुछ जैसे गन्ने होते हैं उनमें भी फंगल इन्फेक्शन लगा होता है, तो उससे भी होती है खांसी। सी फूड्स की बात करते हैं तो सी फूड्स भी काफी ज्यादा एलर्जी करता है। उसमें कई बार ऐसा होता है कि पूरे शरीर में रैसेस हो जाते हैं और सांस की नली घुटना, दम घुटना, इस तरह का वीजिंग होती है। तो जब सी फूड से कुछ लोगों को एलर्जी होती है तो सी फूड पकाते समय उसकी भाप से भी कुछ लोगों को एलर्जी हो सकती है। इस चीज का ध्यान रखना चाहिए। कुछ दवाइयां ऐसी हैं जिनका परहेज करना चाहिए, जैसे बीटा ब्लॉकर्स हो गई। ये बीपी के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाई है। तो एटेनोलॉल, प्रोपेनोलॉल वगैरह इसमें आती है, मेटाफोलॉल। इससे दमे के लोगों को बड़ी परेशानी होती है, तो बीटा ब्लॉकर्स अवॉइड करनी चाहिए खांसी के मरीज को। रेजरपाइन हो गया, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स हो गए, अल्फा डोपा हो गया। एस इनहिबिटर खांसी को बढ़ाता है, सूखी खांसी ज्यादा होती है इसके प्रयोग करने से। कुछ एनएसएआईडी पेन किलर्स होते हैं जिसमें खांसी को बढ़ाते हैं, जैसे डिस्प्रिन हो गया, अस्थमा के अटैक को बढ़ाता है। एलर्जी कुछ मेडिसिन से होती है, जैसे रेनिटिडीन हो गया, एम्पिसिलिन हो गया, नाइट्रोफ्यूरनटाइन हो गया, सल्फर ड्रग्स हो गई, फिनेटॉइन हो गया जो मिर्गी के दौरे में इस्तेमाल की जाती है। इनसे भी खांसी होती है और लंग्स पे बुरा असर पड़ता है। तो इन दवाइयों का प्रयोग या तो चिकित्सा के दिशा निर्देश के अनुसार ही आप करें, या फिर हो सके कम से कम प्रयोग करें, अवॉइड करें। खांसी जुकाम होने पर ये तो बात हो गई परहेज की। और चीजें क्या करनी चाहिए? फेस मास्क लगा के रखें ताकि और लोगों को संक्रमण ना हो। अपने हाथ साफ रखें, मुंह साफ रखें, कुल्ला करें बाकायदा दिन में 2-3 बार। जब भी बाहर से घर पर आते हैं तो गार्गल जरूर करने चाहिए। नमक के पानी से कर सकते हैं या राई के पानी से कर सकते हैं। राई का पानी, जो गुनगुना पानी होता है, वो बहुत असरदार है स्ट्रेप्टोकोकल बैक्टीरिया को सबसाइड करने के अंदर। या फिर आप अमृत धारा या कपूर धारा की 2-3 बूंद 1 कप पानी, गुनगुने पानी में मिलाकर भी गार्गल कर सकते हैं। फेस मास्क का प्रयोग करना चाहिए और गर्म पानी पिएं, गुनगुने पानी से ही नहाएं, इस चीज का ध्यान रखें। खाने में लहसुन, अदरक, काली मिर्च, पीपली, दालचीनी, तुलसी, भुनी हुई हींग, कुल्थी, मूंग की दाल और कच्ची मूली का सूप, ये जुकाम खांसी में काफी ज्यादा लाभकारी होता है।
और जो शुगर के रोगी हैं उनको मीठा नहीं खाना है, क्योंकि शुगर अगर बढ़ी रहेगी तो इन्फेक्शन ज़्यादा होगा और खांसी रहेगी, बनी रहेगी। और जिन लोगों को शुगर नहीं है वो रात के समय दूध में आमा हल्दी और मुनक्का 8 से 10 पकाकर ले सकते हैं। अंकुरित दालें, चने, मक्के का सूप, अदरक वगैरह मिलाकर आप पिएं, इससे आपको लाभ मिलेगा खांसी में। दोपहर का खाना खाने के तुरंत बाद लेटना नहीं चाहिए। खाना खाने और लेटने के बीच में 2 घंटे का गैप रखना चाहिए। सिरहाना ऊंचा रखना चाहिए, बाईं करवट ही लेटना चाहिए। इससे जो गैस्ट्रिक कंटेंट है, एसिडिक जूस है, वो फूड पाइप से ट्रैकिया यानी कि सांस की नली में नहीं आता है, तो इससे एस्पिरेशन होने के चांसेस कम रहते हैं और खांसी का रिफ्लेक्स नहीं होता है। हर 6 महीने में दांतों व मसूड़ों की जांच एक बार डेंटिस्ट से अवश्य करानी चाहिए, क्योंकि दांतों और मसूड़ों के जो रोग हैं वे हृदय व फेफड़ों के रोगों को बढ़ाते हैं। इनसे खांसी जुकाम प्राय होते हैं। बलगम वाली खांसी जो होती है उसको कभी रोकना नहीं चाहिए, क्योंकि बलगम वाली जो खांसी होती है अगर हम उसको रोकेंगे या कोई ऐसी दवाई लेंगे जिससे खांसी रुक जाए, तो वो तो बलगम कीटाणु से भरा हुआ होता है, वायरस से, बैक्टीरिया से, वो फेफड़ों के अंदर ही रह जाता है। फेफड़ों में रह जाने के बाद में वो निमोनिया में कन्वर्ट हो जाता है या लंग एब्सेस बन जाता है। अब हम बात करेंगे खांसी में निबुलाइजेशन कितना असरदार। निबुलाइजेशन बहुत एक असरदार तरीका है, क्योंकि इसमें जो दवाई दी जाती है वो सांस की नलियों को फैलाती है, बलगम को बाहर निकालने में सहायक होती है और सूजन कम करती है, जिससे खांसी कम होती है और सांस भी खुलकर आती है। जब भी आप घर से बाहर जाएं और बाहर से घर पर अंदर आए तो हाथ पैर अच्छे से धोने चाहिए और शूज को जो है बाहर ही आप रिमूव करें, उतारें। घर के हर कमरे में जूते लेकर नहीं जाएं। और खास तौर पे इस बात का ध्यान रखें जिनके घरों में छोटे बच्चे हैं कि जब भी कोई बाहर से घर आए तो बच्चों को हैंडलिंग ना करें, हाथ ना लगाएं। इससे छोटे बच्चों में जिनकी इम्यूनिटी कम होती है उनमें संक्रमण पहुंचने के ज्यादा चांसेस होते हैं। अच्छा, अब बात आती है कि मान लीजिए सपोज करिए जो लोग स्मोकिंग करते हैं, तो स्मोकिंग कितनी हानिकारक हो सकती है किसी के लिए। इसका एक मोटा मोटा फार्मूला ये है, इसको 300 का इंडेक्स कह सकते हैं। इसमें ये होता है कि अगर कोई व्यक्ति 10 बीड़ी 30 वर्षों से अगर सेवन करता है और अगर 15 बीड़ी 20 वर्षों से सेवन कर रहा है और या फिर 30 बीड़ी प्रतिदिन की 10 वर्षों से सेवन कर रहा है, तो ऐसे लोगों को फेफड़ों में कैंसर होने की प्रबल संभावनाएं रहती हैं। इन रोगों को खांसी भी होती है, साथ में खून भी आता है बलगम के अंदर, तो इन लोगों को अवश्य चेक कराना चाहिए। अगर 3 हफ्ते से अधिक की खांसी है, गला खराब हो रहा है, तो अपने चिकित्सक से मिलना चाहिए। अब आती है बात, हम अपने पेट व छाती की मांसपेशियों को किस प्रकार से मजबूत करें कि उससे जो है फेफड़ों की बीमारियां कम हो। जैसे शंखनाद कर सकते हैं, गुब्बारे फुलाएं, यह फेफड़ों की एक्सरसाइज होती है जिससे फेफड़ों को मजबूत रखने के लिए युवा अवस्था में फेफड़ों की एक्सरसाइज की जाए तो बहुत अच्छा रहता है। जैसे गुब्बारे फुलाना, शंख बजाना। शंखनाद करने से फेफड़ों की वाइटल कैपेसिटी बढ़ती है। प्राणायाम करना चाहिए। किन लोगों को ये एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए वो भी पता होना चाहिए। जैसे सांस की जिनको पुरानी बीमारी हो चुकी है, सीओपीडी, या फिर एम्फीसीमा, बहुत ज्यादा बुल्ली बन चुके हैं, जिसमें क्या होता है कि जो फेफड़े हैं, फेफड़ों की जो ये समझ लीजिए बलून है, एक तरह की कोशिकाएं हैं, वो कमजोर हो चुकी होती हैं, उनके रप्चर होने के चांसेस रहते हैं। तो ऐसे लोगों को जिनको गंभीर बीमारियां हो चुकी हैं फेफड़ों की, उनको फेफड़ों की एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए। और बाकी युवा अवस्था में जितना हो सके फेफड़ों की एक्सरसाइज करने से कफ रिफ्लेक्स मजबूत होता है, बलगम आसानी से बाहर निकलता है और जितनी भी गंदगी होती है, म्यूकस वगैरह, वो सब बाहर निकलता है। अब आती है बात कि मिर्गी के जो रोगी हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। मिर्गी के रोगी हो गए या ऐसे लोग हो गए जो सुस्त रहते हैं या ड्रिंक करते हैं, या जिन्हें स्ट्रोक हो गया, लकवा के रोगी हो गए, शराबी हो गए जो शराब का ज्यादा सेवन करते हैं, या फिर कुछ नशे की दवाइयां होती हैं उनको लेते हैं, कोडीन वगैरह हो गया और कोडीन के सिरप हो गए वो पीते हैं, या ट्रामाडोल हो गया, दर्द की दवाइयां होती हैं जिनसे नशा होता है। ऐसे लोग, और जो हमेशा लेटे रहते हैं, जिनको ठीक से डकार नहीं आती है, अपान वायु पास नहीं होती है, ऐसे रोगियों में फेफड़ों के संक्रमण होने की अधिक संभावना रहती है, क्योंकि ऐसे लोग सोते सोते या तंद्रावस्था में अपने गैस्ट्रिक जूस को, यानी कि स्टमक में जो जूस बनता है, तेजाब बनता है खाने का, खाना पचाने के लिए, उसको, फूड कंटेंट को एस्पिरेट कर जाते हैं। मतलब कि फूड पाइप से वो खाने की नली से सांस की नली में चला जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि सांस की नली अवरुद्ध होती है, वहां पर संक्रमण होता है। इसी प्रकार से छोटे बच्चों में भी होता है। इसलिए ज्यादातर ये कहा जाता है
माताओं को कि छोटे बच्चों को लिटाकर दूध ना पिलाएं। लिटाकर दूध पिलाने से छोटे बच्चों में जो दूध होता है वो उनकी सांस की नली, कान की नली, नाक में चला जाता है, जिसकी वजह से लगातार कान का संक्रमण, कान बहते रहना, जुकाम होते रहना, खांसी होते रहना और गला खराब होना, ये होता है। इसलिए माताओं को कभी भी बच्चों को, छोटे बच्चों को लिटाकर दूध नहीं पिलाना चाहिए। हमेशा सिरहाना ऊंचा करना चाहिए, बैठकर दूध पिलाना चाहिए, फिर उसके बाद में डकारे दिलाने चाहिए। कुछ जो पुराने रोगी होते हैं खांसी के, उनको एक बार पेट का भी चेकअप कराना चाहिए, स्टूल टेस्ट कराना चाहिए। कई बार वर्म्स होते हैं, उनकी वजह से भी खांसी ठीक नहीं होती, इओसिनोफिल काउंट बढ़े रहते हैं। तो इस चीज का ध्यान रखें आप, और डीवर्मिंग कराते रहें, अपने चिकित्सक से मिलते रहें। आगे हम इसी खांसी में अगर कुछ भी होगा तो हम ऐड करेंगे, कोई नए फीचर्स होंगे या नई जानकारी हमें प्राप्त होती है तो हम उसको जरूर ऐड करेंगे। और मैं आपसे आशा करता हूँ कि आप